हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू विशेष ज्ञान। आज मैं आपको सिंपल तुलसी का काढ़ा बनाना सिखाऊंगी। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं मौसम चेंज हो रहा है और इस बदलते मौसम के कारण आए दिन सभी को खांसी, जुकाम और बुखार की प्रॉब्लम हो जाती है। तो ये काढ़ा स्पेशली उसी बीमारियों से लड़ने के लिए है। तो फ्रेंड्स चलिए देख लेते हैं हमें इसे कैसे बनाना है। यहाँ पर मैंने 1 गिलास पानी लिया है। आप चाहें तो 200 ml वाटर भी ले सकते हैं। और ये 1 इंच अदरक का टुकड़ा लिया, इसे मैं कद्दूकस करके यूज़ करूँगी अपने काढ़ा में। यहाँ पर मैंने 10 से 12 काली मिर्च लिए हैं, आप चाहें तो कूट कर भी यूज़ कर सकते हैं। और ये मैंने 3 लौंग लिया है। लौंग आपको ज़्यादा नहीं लेना फ्रेंड्स, ये गर्म होते हैं बहुत। और ये 1 बड़ी इलायची ली है, इसके दानों को मैं यूज़ करूँगी। और ये मैंने ताल मिश्री ली है, इसकी जगह पर आप चाहें तो नॉर्मल मिश्री या गुड़ भी ले सकते हैं, पर ये खांसी के लिए होती है इसलिए मैं इसे ही यूज़ करूँगी। और ये मैंने तुलसी के पत्ते लिए 10 से 12, इसे मैंने अच्छे से धो लिया है। और ये मैंने थोड़ा सा आधा छोटे चम्मच अजवाइन लिया है। इन सब चीज़ों में से आपको जो भी चीज़ें ना पसंद हो या ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं। और इसकी जगह पर आप चाहें तो सूखी हल्दी, तेजपत्ता या दालचीनी भी यूज़ कर सकते हैं। और ये सब चीज़ें हर किसी के किचन में अवेलेबल होती हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम अपना इंडक्शन ऑन कर लेंगे और उस पर पैन रख देंगे। आप चाहें तो गैस पर भी बना सकते हैं। और इसमें मैं ये पानी डाल दूंगी। जब पानी में एक बॉयल आ जाएगा तब मैं सारी चीज़ें इसमें डाल दूंगी। तो ये फ्रेंड्स मेरे पानी में बॉयल आना स्टार्ट हो गया है। तो अब मैं इसमें ये अपनी काली मिर्च डाल दूंगी। आप चाहें तो काली मिर्च को कूट कर भी डाल सकते हैं। लौंग भी डाल दूंगी और ये अजवाइन भी डाल दूंगी। और ये तुलसी भी डाल दूंगी। फ्रेंड्स तुलसी आपके काढ़ा के लिए इम्पॉर्टेंट है, इसे आपको डालना ही है। और फ्रेंड्स अगर आप किसी छोटे बच्चे के लिए काढ़ा बना रहे हैं, 6-7 साल के बच्चे के लिए, तो आप काली मिर्च की क्वांटिटी थोड़ी कम कर दें, 5 से 6 ही लें। और ये मिश्री भी डाल दूंगी मैं। और ये अदरक जैसा कि मैंने कहा था इसे मैं कद्दूकस करके डालूंगी ताकि इसका जूस अच्छे से एक्सट्रैक्ट हो जाए। हमें सारे चीज़ों को अच्छे से बॉईल करना है जब तक आपके पानी की क्वांटिटी हाफ ना हो जाए। और ये देखिए, ये ताल मिश्री ये वाली होती है, आप इसे मार्केट में इजीली ले सकते हैं, आपको मिल जाएगी। ये देखिए। तो फ्रेंड्स ये इलायची के दानों को मैं अच्छे से निकाल लूँगी और इसे भी डाल दूँगी और इसे अच्छे से बॉईल आने दूँगी। ये देखिए, हाई फ्लेम ही रखनी है आपको, लो नहीं करना है। जब तक हमारा पानी हाफ ना हो जाए क्वांटिटी में और सब चीज़ों के जूस अच्छे से एक्सट्रैक्ट ना हो जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, 10 से 15 मिनट में ये बन जाते हैं। ये देखिए, ये बन चुका है। मैंने अपना इंडक्शन ऑफ कर दिया था और अब मैं इसे स्ट्रेन कर लूँगी। स्ट्रेनर की सहायता से आप स्ट्रेन करें और इसे चाय जैसे आप पीते हैं गरम गरम, इसे पिएं। और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ फ्रेंड्स, अगर आपको शहद के साथ पीना पसंद हो तो आप शहद आखिरी में ही डालें जब आप अपने काढ़े को स्ट्रेन करें। अगर आप पहले डालोगे तो वो अच्छी नहीं होती, तो इसीलिए आप उसे आखिरी में डालें। गुड़ और मिश्री आप पहले डालकर बॉईल कर सकते हैं। 1 छोटा चम्मच पहले ना डालें। और आप चाहें तो बिना शहद या बिना गुड़ मिश्री किसी भी चीज़ के बिना भी इसे पी सकते हैं। फ्रेंड्स आप इस काढ़ा को दिन में 2-3 बार पी लीजिए तो आपको किसी भी दवाई की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ऐसा अगर आप 3 से 4 दिन लगातार करेंगे तो आपका किसी भी तरह का जुकाम हो, बुखार हो, सब दूर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स मैंने अपना काढ़ा बना लिया है, आप भी इसी तरह अपना काढ़ा बना लें। और जब भी आपको खांसी, जुकाम या बुखार हो तो इस काढ़ा को आप ज़रूर ट्राई करें। मेरी गारंटी है ये आपको बहुत ही फ़ायदा करेगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। थैंक यू फ्रेंड्स।